उबैद मलिक, आपसे एक सवाल है, वो कौन सी चीज़ है जो हम पैदा होने से पहले भी खाते, पैदा होने के बाद भी खाते? रिपीट। जो हम पैदा होने से पहले भी खाते और पैदा होने के बाद भी खाते हैं। पैदा होने से पहले भी खाते हैं और पैदा होने के बाद भी खाते हैं। 10 सेकेंड। डांट। क्या बोला तूने? पैदा होने से पहले कैसे डांट के खाते हैं? अंदर भी जब बीवी को डांटे अगर हस्बैंड तो हम भी खा सकते हैं। दूध नहीं, सॉरी नहीं, प्लेसेंटा से कैसे? तो आपका फील्ड कौन सा है? रेडियोलॉजी। ओह, रेडियोलॉजी। फिर तो आपको आता होगा यार ये। अच्छा, जो हम पैदा होने से पहले भी खा सकते हैं और बाद में भी खा सकते हैं, ये क्या बात हुई यार। चलो दूसरा सवाल करते हैं इजी साहब। वो कौन सी चीज़ है जो हमेशा आगे दौड़ता है, पीछे नहीं दौड़ता? आगे दौड़ते हैं पीछे